The chapter of your class, The Treasure Within. Very interesting chapter. Now, Hafiz Contactor, this is a name of a schoolboy. That means you can say a student. Very unhappy schoolboy, Hafiz Contactor. In the first and second year, he was a good student. पहली और दूसरी में बहुत अच्छा था, बट उसके बाद क्या हुआ? From the third standard onward, पहली और दूसरी कक्षा में जो उनका स्टैंडर्ड था, फर्स्ट एंड सेकेंड क्लास में वो बहुत ही अच्छा परफॉर्म किया था, बट फ्रॉम थर्ड स्टैंडर्ड ऑनवर्ड, थर्ड के बाद, ही सीम्ड टू हैव लॉस्ट ऑल इंटरेस्ट इन स्टडीज. ही वाज पर्टिकुलरली अफ्रेड ऑफ मैथमेटिक्स, स्पेशली वो मैथ से डरता था. ही हैड nightmare about a maths examination. He dreamt of appearing in the examination not knowing anything at all about the subject. जब कभी भी वो एग्जाम में अपीयर होता था तो उस सब्जेक्ट के बारे में उसे कुछ नॉलेज नहीं रहता था और मैथ से स्पेशली वो बहुत ही डरता था. As a student contractor, Hafiz was interested in games and playing jokes on other. दूसरे का मजाक मस्ती करने में बहुत अच्छा था. He was a very good sportsman also. He was the senior champion for many years. He was also the captain of his school cricket team. Yes, that means it is very clear. Ki contractor, Hafiz contractor jo hai, wo chaha student tha one or two class mein, but three ke baad unhe man hi nahi lag raha tha padhne mein aur maths mein to bahut hi dil lagta raha tha aur khelne mein bahut acha khiladi tha aur championship bhi bahut hasil kiya aur cricket team ka apne school mein captain bhi raha. Contractor passed his examination only by copying. दूसरे से नकल करके ही पास होता रहा. However, when he approached his 11th class, जब 11th class में गया, the principal called him and said, "Look here, son, I have been seeing you since day one. मैं पहले ही दिन से देख रहा हूँ जब आप मेरे स्कूल में आए हो. You are a good student, but you never study. अच्छे हो, but पढ़ते नहीं हो. I have taken care of you till today. Now I can no longer take care of you. So you have to take care of yourself." He talked to him for 5 minutes. He exhorted contractor to rise to the occasion and study. उन्हें बहुत समझाया बुझाया कि अब तुम बड़े हो चुके हो और सब कुछ जिम्मेदारी तुम्हारा खुद है, तुम्हें खुद पर ध्यान रखना चाहिए, केयर करो अपने आप को. Now the principal's advice had the desired effect on contractor. He would go for prayer. And all he would do was eat and study. As a result, he got 50% in his SSC secondary exam. Senior secondary जब exam हुआ, तो वो 50% उन्होंने marks obtain किया. Now, contractor was being interviewed by Mrs. Bela Raja. She asked him if he was punished at a school. Contractor replied that the teachers pulled him up regularly. He would receive a caning every week. However, he never felt anything on that account. He was more interested in playing. Contractor was just interested in playing and nothing else. He was also the leader of gang. He would have gang fights and plan strategy. These things interested him more than the books. One day, he did not want to study, so he created a distraction. For one whole hour, they played or chore police. इतना ही नहीं, वो खेलने में उसको बहुत मजा आता था, हमेशा प्लानिंग करता था. अब आज जो है वो चोर पुलिस खेला. After school, contractor wanted to join the army. This is second part. जब वो स्कूल उनकी कंप्लीट हो गई, contractor wanted to join the army. His aunt wouldn't allow it. His mother won't allow him to join police force either. उनकी मम्मी और चाची कोई नहीं चाहता था कि पुलिस फोर्स ज्वाइन करे. She asked him to do his graduation. It was by using some influence that he got admission in Jai Hind College. There, he had to study French. Being weak at French, he had to take his married cousin's help. Her husband was an architect. So he started going to an architect's office to learn French. बोला कि यदि आप ग्रेजुएशन करते हो और आप जो है वीक भी हो थोड़े फ्रेंच में और कर लेते हो तो आपकी आगे भी हेल्प बहुत हो जाएगी. क्योंकि आपके कजिन का जी हस्बैंड है वो भी आर्किटेक्टर है, तो
तो और आपको उनका ऑफिस में भी सीखने को मिल सकता है और आप अपना डेवलप भी कर सकते हो, अपने नॉलेज को भी गेन कर सकते हो। नाउ आफ्टर स्कूल कॉन्टेक्ट वांटेड टू ज्वाइन द आर्मी, लेकिन वो आर्मी ज्वाइन करना चाहता था। हिज आंट वुडंट अलाउ इट, हिज मदर वोंट अलाउ हिम टू ज्वाइन द पुलिस। आई रिपीटेड इट ऑल्सो, नो। वन डे इन द आर्किटेक्ट ऑफिस ही सॉ समबडी वुड ड्रॉइंग अ विंडो डिटेल। द विंडो डिटेल इज अ वेरी एडवांस ड्रॉइंग। कॉन्ट्रेक्टर टोल्ड हिम दैट हिज ड्रॉइंग वॉज रॉन्ग। ही एडेड दैट द विंडो ही हैड ड्रॉन वुडंट ओपन। देर वॉज अ बेट विच कॉन्ट्रेक्टर ऑन, उन्होंने बेट भी लग गया और कॉन्ट्रेक्टर जीत भी गया कि वो उन्होंने बोला कि आप जो ड्राइंग बनाए हो वो गलत है। दिस सरप्राइज्ड हिज कजिन सस्पेंड, उनके हस्बैंड को वो बहुत सरप्राइज किया। ये तो इनका दिमाग तो पढ़ने में इतना अच्छा नहीं था, आंसू कहां से फाइंड आउट कर लेके रहोगे। ही आस्क्ड हिम टू ड्रॉ अ फ्यू स्पेसिफिक थिंग। कॉन्ट्रेक्टर डिड दैट एट वंस। कॉन्ट्रेक्टर को उन्होंने बोला कि इट विल बी बेटर दैट यू हैव टू ड्रॉ सम स्पेसिफिक थिंग, उसको आप ड्रॉ करो। और ये देखा तो देख के उसे भी आश्चर्य लगा। द मैन वाज सो इम्प्रेस्ड दैट ही आस्क्ड कॉन्ट्रेक्टर टू ड्रॉप एवरीथिंग एंड ज्वाइन आर्किटेक्चर। तो उन्होंने कन्विंस करना शुरू कर दिया कॉन्ट्रेक्टर को, इट विल बेटर दैट कि आप क्या करो, आर्किटेक्चर ज्वाइन कर लो क्योंकि आप बहुत अच्छा कर सकते हो। दैट आर्किटेक्ट टू हिम टू द प्रिंसिपल ऑफ द कॉलेज। इन द कॉलेज फॉर आर्किटेक्चर नोबडी हु हैड गॉट बिलो 80 to 90% वॉज अलाउड टू इंटर। कॉन्ट्रेक्टर हैड ओनली 50%। सो द प्रिंसिपल वॉर्न हिम, आई विल अलाउ यू टू टेक पार्ट इन द एंट्रेंस एग्जामिनेशन बट इफ यू डोंट डू वेल आई विल नॉट अलाउ यू टू जॉइन। आपको मैं अलाउ करता हूँ एंट्रेंस एग्जाम में, आप जो एंट्रेंस एग्जामिनेशन हो रहा है, प्री एग्जाम जो हो रही है, मैं अलाउ करता हूँ, बट यदि आप अच्छा नहीं कर पाओगे तो फिर आपको ज्वाइनिंग नहीं मिलेगा कोर्सेस में। कॉन्ट्रेक्टर गॉट एन ए प्लस इन दैट एंट्रेंस एग्जामिनेशन। After that, it was a cake walk. He stood first class first throughout. After that, contacted never made a plan. One of his teachers, Mr. Gupta, had told him, "You are useless in everything, but your thesis are good." She had advised him to be an architect on growing up. When he became one, he went back to meet her and told her so. उनकी मैडम ने उनको बताया कि आप कौन आर्किटेक्ट में ही अच्छे हो, आप उसे ज्वाइन कर लो। और ऐसा करने के बाद वो फिर उससे मिलने भी गया। कॉन्ट्रेक्टर वाज बैड एट लैंग्वेज, उनका लैंग्वेज जो है, लिटरेचर जो है, वो बहुत अच्छा नहीं था। हिज मैथ्स वाज आल्सो वेरी बैड। वो स्टार्टिंग से उसका मैथ्स में इंटरेस्ट नहीं था, मैथ्स वो सब आता ही नहीं था, मैथ्स बहुत डर लगता था। इनफैक्ट ही नेवर अप्लाइड हिज माइंड टू देम। He was in a boarding school where every day was a new day for him. When there were tests, he just copied. वो अपने स्कूल लाइफ में भी, बोर्डिंग स्कूल में भी वही किया करता था। जैसे ही उसका टेस्ट होता था तो वो क्या करता था, दूसरे बच्चे से कॉपी कर लिया करता था और वो किसी तरह पास हो जाया करता था। Those who always stood first or second in his school are doing ordinary jobs. As for himself, the school life made him stitch smart. He learned more by what he did than what the looks taught him. बल्कि वह अपने लाइफ में हर समय सीखता ही चला गया, स्कूल लाइफ से लेकर के आगे तक। At the school, concept was interested in other things that not in books. बुक को छोड़कर बाद बाकी में उसे बहुत ही अच्छा लगता था। If it rained outside the class, he would think of the flowing water. He would forget the lecture and think about the flow of water within the dam. He would wonder how much water would the dam hold. उन्हें ये भी लगता था कि डैम में जो बांध बनी हुई है, डैम इसके अपोजिट साइड में जो इतने सारे वाटर जिसे रोका गया है, कैसे वो रोक चुका है, आखिर उस पर कितना प्रेशर है, इतना वाटर का प्रेशर है, फिर भी वह डैम टिका हुआ है, रुका हुआ है पानी को रोक करके, खुद स्ट्रॉन्ग बन करके। उनके मन में ये बातें घूम रही थी। नाउ डिसिप्लिन इन हिज स्कूल वाज वेरी इंपॉर्टेंट। समटाइम्स अ स्टूडेंट वुड लूज अ बटन व्हाइल फाइटिंग। इन दैट केस ही वुड रन टू कॉन्ट्रेक्टर।
contractor would cut a button from a shop using a blade. No one could then see that his real button was missing. He would get past dinner with a full neat uniform. Yes. Today when a client comes to contractor, as a client aaya contractor ke paas, he looks at him closely. He would observe his face, clothes and manners. Unhe saari cheez ko dekha client ne, observe kiya. That gives him an idea of his tastes. He is able to relate to people in a way that would be comfortable. Then he makes a sketch spontaneously. He gives it to his people in the office. Now, contractor says his sketches are his mathematics. जब वो देखा देखते तो बहुत खुश हुआ. अब वो बता रहा है कि वो जो मैंने स्केचेस बनाया वो उसके मैथमेटिक्स के है. He puts design, construction, psychology and sociology together. सब कुछ उन्होंने मिला दिया. तब वो उन्होंने डिजाइन बनाया. कंस्ट्रक्शन को, साइकोलॉजी को, सोशियोलॉजी को, सब कुछ डिजाइन को मिला करके वो एक नया डिजाइन तैयार किया. मेकिंग ए स्केच फ्रॉम ऑल दैट इन कॉन्ट्रेक्टर्स डिफिनेशन ऑफ मैथमेटिक्स. और ये स्केच आज बताता है कि वो मैथमेटिक्स को क्या समझता था, यानी उनका मैथमेटिक्स कितना स्ट्रॉन्ग था. और वो मैथमेटिक्स का सही डेफिनेशन जो है वो आज इस डिजाइन के थ्रू दे रहा है. थैंक यू सो मच.